शूज़ देख कमेंट्स तो बहुत मतलब पड़े थे, कुछ अच्छे थे कुछ बुरे थे, और मैंने रिक्वेस्ट भी की सेलर को कि मुझे जल्दी से ये शूज़ बैग चाहिए, और माशाल्लाह से अभी खुल रहा है। सो मच एक्साइटेड टू ओपन दिस। अल्लाह अकबर, वाओ। It is so much beautiful, mashallah. Wow. अभी मैं इसको फिल करूँगी, फिर मैं देख, बहुत ही खूबसूरत है माशाल्लाह से। ठीक है, एक ये चीज़, ये मेरा शूज़ माशाल्लाह, यानी 1 2 3 4 माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत है। अभी इसकी सफाई भी करूँगी, लेकिन थैंक यू सेलर सो मच।